वेलकम टू स्मार्ट वे चैनल, दिस इज मोहित फ्रॉम स्मार्ट वे आयल्स एंड इंग्लिश स्पीकिंग इंस्टीट्यूट। आई होप यू आर डूइंग ग्रेट। टुडे आई हैव अ टॉपिक, टॉक अबाउट अ गेम विच यू प्लेड इन योर चाइल्डहुड। वॉट वॉज द गेम? वे डिड यू प्ले इट? विद हुम डिड यू प्ले इट? हाउ यू फेल्ट अबाउट इट? वर्ड्स मीनिंग है, पहला वर्ड है कीप माइंड हेल्दी। प्लेड प्लेथरा ऑफ गेम्स, प्लेथरा मतलब बहुत से। रिकॉल वन गेम, मुझे एक गेम याद है। प्लेड विद पीर ऑफ फ्रेंड्स, मैं अपने ग्रुप के फ्रेंड्स के साथ खेला करता था। तो पीर मतलब हुआ ग्रुप, या आप यूज़ कर सकते हो वंस इन अ ब्लू मून। कोई कोई गेम में वंस इन अ ब्लू मून में भी खेला करता था, इट मीन्स कभी कभी खेला करता था। टॉट मी मैनी लेसन्स, मुझे बहुत सारे लेसन्स सिखाए हैं। मोस्ट इंटरेस्टिंग एंड थ्रिलिंग, थ्रिलिंग मतलब होता है एक्साइटिंग, बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग होता था। यूज़ टू फील ओवर द मून, मैं बहुत ज़्यादा खुश हुआ करता था जब भी इनको खेलता था। कीपा साके मोमेंट ऑफ माई लाइफ, मेरे ज़िंदगी के बहुत ज़्यादा यादगार पल थे। और जिफिस, जिफिस मतलब भी पल होते हैं। सो आपका टॉपिक कैसे बनेगा? हेयर इज योर टॉपिक। गेम्स आर इंडिस्पेंसेबल पार्ट ऑफ आर लाइफ, दीज आर पार्ट एंड पार्सल फॉर एवरी यंगस्टर्स एज वेल एज प्ले वाइटल रोल टू कीप देयर माइंड हेल्दी। देयर आर प्लेथरा ऑफ गेम्स विच वी यूज टू प्ले इन आर चाइल्डहुड, लाइक खो खो, बैडमिंटन, हाइड एंड सेक, ETC. But here I would like to talk about one indoor game which I played as a child. I recall one game, it was hide and seek. I used to play this game with my cousins and pair of friends. Moreover, it was very fascinating and desirable activity for all of us. We were 12 to 13 kids and we played that game in our house. In that game, one had to seek out the others until the last one of the players was discovered. Apart from that, we also used to play other games, but once in a blue moon. The sport taught us many lessons of cooperation and leadership. It was most interesting and thrilling activity. I used to feel over the moon while playing that game. Those jiffies were the kipa sake moments of my life. This is end of Q-Ka topic. Kindly share this video to all speaking and IELTS candidates. Thank you so much for your love and support.